अस्सलाम वालेकुम। मैं शेख इकराम और आप देख रहे हैं एसके टेक यूट्यूब चैनल। बहुत आवाज़ कर रहा है, तो आज हम इसी पर कुछ देखेंगे, जानेंगे कि क्या प्रॉब्लम है इसमें। सबसे पहले मैं इसे चलाकर आपको इसके आवाज़ सुनाता हूँ क्या प्रॉब्लम है इसमें। चलिए हम भी देखते हैं और आप भी देखिए। जैसा कि आप सुन रहे हैं, इसका काफ़ी आवाज़ से बहुत नॉइज़ हो रहा है। इसी को देखेंगे कि इस पर क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए इंशाल्लाह इसे खोलने का उतारने का कोशिश करते हैं पहले। तो चलिए कनेक्शन को डिस्कनेक्ट करते हैं और इसे उतार लेते हैं। ये तो उतर गया है। अब इसे हम खोलेंगे, ब्लेड को अलग करेंगे और इसके बाद खोल कर इसको देखेंगे। फैन से मैंने ब्लेड को अलग कर दिया है। अब हम इस बॉडी को ओपन करेंगे। उसके बाद देखते हैं अंदर का क्या कंडीशन है इसका। ये देखिए ये ओपन हो गया है। इसके बेयरिंग में सूख गया है, ग्रीस नहीं है इसमें, देख रहे हैं। ये बेयरिंग फंस रहा है, तो हम इस बेयरिंग को खोल कर वॉश करेंगे और उसके बाद इस पर ग्रीसिंग करेंगे। उसके बाद देखते हैं कैसा काम करता है। ये चल गया तो अच्छा है और नहीं चला तो फिर हमें बेयरिंग जो है चेंज करना होगा। तो ये देखिए, ये मैंने बेयरिंग को खोल लिया है, खोल करके वॉश कर दिया है। देखिए कितना गंदा था इसमें, आप देख रहे हैं। इसको मैंने केरोसिन तेल से अच्छे से वॉश कर दिया। अब हम इसे ग्रीसिंग करेंगे। ग्रीसिंग का काम हो चुका है। देखिए बेयरिंग को मैंने सेट कर दिया है। अब हम इसमें आर्मीचर को बैठाएंगे। अब हम इसे कंडेंसर का कनेक्शन करेंगे और इसके बाद इसे लाइन देकर देखेंगे। चलिए अब इसका कंडेंसर का कनेक्शन कर लेते हैं। हाँ तो देखिए ये हमारा कनेक्शन हो गया है कैपेसिटर से, तो फिटिंग हो गया, ये कंप्लीट है। अब हम इसे सप्लाई दे करके इसे टेस्ट करेंगे। लेकिन एक बात आप ध्यान में रखिए, आप जब भी चेक करें या इसे टेस्ट करें तो सीरीज़ लाइन में ही चेक करें, क्योंकि हो सकता है काम करने की वजह से, खोलने और फिटिंग करने की वजह से हो सकता है कि आपका कॉइल जो है इंटरनल कहीं अगर शॉर्ट हो जाए। तो अगर आप सीरीज़ लैब में काम करते हैं तो वो कोई ख़तरा होने का डर नहीं रहता है, किसी किस्म का शॉर्ट सर्किट होने का चांस नहीं रहता है। तो आप जो है सीरीज़ लैब से ही काम करें, क्योंकि मैंने इसे अच्छे से देख करके फिटिंग किया है, तो और इसलिए मैं डायरेक्ट लाइन देकर देख रहा हूँ। देखिए, चलिए अब इसमें हम सप्लाई देते हैं। देखिए इसमें मैंने सप्लाई दे दिया है। देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है, आप देख रहे हैं। जो प्रॉब्लम था इसमें साउंड का वो ख़त्म हो गया है। अब इसका स्पीड भी बिल्कुल परफेक्ट है। बस यही था आज के लिए, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए।
अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अपना ख्याल रखें।